नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं सुकरण गुप्ता आज फिर आप लोगों के सामने अपना एक वीडियो लेके आया हूँ। कल जैसे कि आप लोगों को पता है JKSSB का जूनियर असिस्टेंट का रिटन एग्जामिनेशन का रिज़ल्ट आया है और उस रिज़ल्ट में काफ़ी सारे बच्चे क्लियर हो गए। बहुत बहुत मुबारक है उन बच्चों को। और जिनका रिज़ल्ट क्लियर नहीं हुआ है, कोई बात नहीं, आगे और भी आपके लिए बहुत से चांसेस आएंगे, आगे बहुत से मौके आएंगे। ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो आगे अब टाइपिंग टेस्ट के लिए अपनी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, कंप्यूटर टाइपिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं। उन बच्चों के लिए आज मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। आज मैं आपके सामने अपनी थर्ड ब्रांच JK इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर ट्रेनिंग कच्ची शौनी से बात कर रहा हूँ, जहाँ पे हमारे पास कल से बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी फॉर टाइपिंग टेस्ट। तो आप सब के लिए, जिन बच्चों ने भी अपना जूनियर असिस्टेंट का रिटन एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है, उन सब के लिए देयर इज़ अ अपॉर्चुनिटी कि आप अपनी टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए आ सकते हैं। हमारी तीनों ब्रांचेस ओपन हैं, आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हम आपको प्रॉपर कंप्यूटर लैब्स प्रोवाइड करेंगे, जिसमें प्रॉपर सिस्टम जो है वो आपको दिया जाएगा फॉर द प्रैक्टिस। आपको ट्रिक्स, टिप्स, हर एक चीज़ बताई जाएगी, किस ढंग से आप कंप्यूटर टाइपिंग को प्रैक्टिस करेंगे, कैसे आप टाइम सेव करेंगे। हम आपको हर एक चीज़ जो है वो बताएंगे। हमारे जो स्पेशलाइज्ड ट्रेनर्स हैं वो इस चीज़ में आपको प्रॉपर गाइड करेंगे, कैसे आपके सिंबल्स की टाइपिंग, कैसे मैथमेटिकल टाइपिंग, जिसको आप न्यूमेरिकल टाइपिंग भी बोलते हैं। नो डाउट आपका जो टेस्ट होगा दैट इज़ ऑन अ सॉफ्टवेयर बेस्ड, जिसको आप टाइपिंग मास्टर बोलते हैं। बट स्टिल उस टाइपिंग मास्टर में भी आपकी हैंड्स प्रैक्टिस जो है, हैंड्स प्लेसमेंट, फिंगर्स प्लेसमेंट जो है वो सबसे मेजर रोल प्ले करती है। सबसे पहले मैं आप लोगों को अपनी थर्ड ब्रांच की लैब दिखाना चाहूँगा, जिसमें हम लोग आपको ये भी बताएंगे कि कैसे बच्चे जो हैं यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं। तो आइए हम आपको लैब में लेके चलते हैं। दिस इज़ आवर लैब, जहाँ पे आप बच्चों को प्रैक्टिस करते हुए भी देखेंगे। देखिए यहाँ पे बच्ची एक टाइपिंग प्रैक्टिस कर रही है ऑन टाइपिंग मास्टर। ये विदाउट लुकिंग एट द कीबोर्ड टाइपिंग हो रही है। इस टाइप से हम लोग आपकी टाइम सेविंग भी करवाते हैं। और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी जो ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं, वो दिए जाएंगे। हमारे पास और भी बहुत से कोर्सेज हैं, जैसे एम एस एक्सेल है, वर्ड है, टाइपिंग का है, डिज़ाइनिंग कोर्सेज हैं, डिप्लोमा कोर्सेज हैं। और कुछ बच्चों से भी हम बात करेंगे, जिसमें बच्चे आपको बताएंगे कि किस ढंग से उनका एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे हमारे पास कैसा चल रहा है। देखिए ये बच्ची जो है, ये स्टेनो की प्रैक्टिस भी यहाँ पे करवाते हैं हम। एंड ये मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। ये देखिए, ये शॉर्ट हैंड की बुक है, जिसमें इसकी पूरी कीज और इंस्ट्रक्शन जो दी हैं वो सब इसमें मेंशन किया गया है। सो अभी हम कुछ बच्चों से आपको मिलवाएंगे, उनसे बात करवाएंगे। बेटा, आपका क्या नाम है? आरव महाजन। आपको कितना टाइम हो गया यहाँ पे? मुझे 2 मंथ्स हो गए। क्या एक्सपीरियंस आपको लगा यहाँ पे, कैसा आपको फील हो रहा है? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। यहाँ पे पर्सनलाइज्ड अटेंशन मिलती है सबको। यहाँ का एनवायरनमेंट भी बहुत अच्छा है, लर्निंग एनवायरनमेंट है सारे। आप क्या रिकमेंड करेंगे हमारे जो देखने वाले हैं, विजुअलर्स हैं, व्यूअर्स हैं? सबको आना चाहिए, एक डेमो क्लास जरूर लेनी चाहिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ओके। एक बच्ची है हमारे साथ, ये अभी एक्सेल में डेटा एंट्री कर रही है, साथ के साथ ये हमारे पास यहाँ पे स्टेनो का कोर्स भी ज्वाइन किया है इस बच्ची ने। बेटा, आपका क्या नाम है? साक्षी शर्मा। साक्षी, आपको कितना टाइम हो गया यहाँ पे? सर मुझे 6 मंथ होने वाले हैं। ओके, तो क्या एक्सपीरियंस रहा आपका? सब बहुत अच्छा। बाकी जगह हम जाते हैं एक एक बच्चों को चेक नहीं किया जाता, यहाँ एक एक बच्चों को चेक किया जाता है, वेरी गुड। अच्छी तरह पढ़ाया जाता है। मैं चाहती हूँ सभी बच्चे यहाँ स्टेनो पढ़ने आएँ, क्योंकि स्टेनो बहुत अच्छी तरह पढ़ाते हैं। एक एक वर्ड एक्यूरेट चेक होता है, टाइपिंग स्पीड चेक होती है, हर एक चीज़ चेक होती है। इट्स गुड, थैंक यू। बेटा, आपका क्या नाम है? पेरेंट सिंह। आपको कितना टाइम हो गया यहाँ पे? मेरे को अभी 1 मंथ हुआ है।
आपने इस 1 महीने में क्या एक्सपीरियंस किया? 1 महीने में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, काफ़ी कुछ सीखने को मिला है, टाइपिंग में भी काफ़ी सुधार आया है। आप क्या रिकमेंड करेंगे हमारे व्यूअर्स को? कि आएँ वो भी एक बार डेमो क्लास ज़रूर लें कि यहाँ का माहौल देखें कि कैसा है। दैट्स गुड। तो देखिए स्टूडेंट्स, व्यूअर्स, ये कुछ स्टूडेंट्स से हमने बात की है, और अगर आप लोगों का भी JKSSB का रिटन एग्ज़ाम क्लियर हो गया है, तो आप आ सकते हैं यहाँ पे टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए। हमारी बाकी की दोनों ब्रांचेस और भी ओपन हैं, जिसमें कचिशोनी, छन्नी और चौदी की जो ब्रांच है वहाँ पे भी आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस के लिए आपको कंप्यूटर का ऑप्शंस जो हैं वो मिल जाएंगे। एंड मैं अगेन फिर से कॉन्ग्रेचुलेट करूँगा उन बच्चों को जिनका पेपर क्लियर हो गया है, और जिनका नहीं हुआ, कीप ऑन प्रैक्टिसिंग, कीप ऑन प्रिपेयरिंग योरसेल्फ। आगे और भी बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। नीचे स्क्रीन पे हमारे तीनों ब्रांचेस के एड्रेस, मोबाइल नंबर्स सब मेंशन किया हुआ है। अगर आप आना चाहते हैं, आप आइए, यू आर मोस्ट वेलकम। आपकी प्रॉपर टाइपिंग प्रैक्टिस करवाई जाएगी, फिंगर्स प्लेसमेंट बताई जाएंगी, टिप्स एंड ट्रिक्स बताई जाएंगी। थैंक यू।